हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अन्य वीडियोस। यूट्यूब में आपको दिखाने वाले हैं टू मोस्ट कॉमन बाइक कोड जो होने वाले इंडियन बाइक राइड के। अपना पहला कोड है 9000, जिससे अपनी सुपर स्प्लेंडर आती है, ना कि स्प्लेंडर। वो एकदम रेड कलर में आप देख सकते हैं, आपके स्क्रीन पे शो हो रही है वो बाइक। और इसी के साथ हमारा दूसरा कोड है 6021, जिससे हमारी बजाज की आई स्मार्ट जो आती है वो गाड़ी अपनी स्क्रीन पे आ चुकी है ब्लू कलर में, आपको दिख रही होगी। जल्दी से हमारे चैनल सब्सक्राइब करें।